अस्सलामुअलैकुम गाइस। उम्मीद करूँगा कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। इस वक्त मैं अपने डेरे पर मौजूद हूँ ऐसी वीडियो देखने के लिए और गोट्स से प्रॉफिट वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये जो चारा है ये इनका फेवरेट चारा है, माशाल्लाह से देखें कैसे खा रहे हैं। जितनी फैमिली भी इस यूट्यूब चैनल को देख रही है अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि कोई भी वीडियो मैं नहीं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये सबसे छोटी बेबी है माशाल्लाह से, ये इसकी एज 2 दिन है। माशाल्लाह से देखें, यह इनका फेवरेट फूड है माशाल्लाह से।